राधे राधे दोस्तों, मेरा 9 दिन का नवरात्र व्रत है। मैं आज साबूदाना भिगोना भूल गई हूँ। इसके लिए आज चल रही हूँ कुछ अलग बनाने। साबूदाना भून के ले ली हूँ, थोड़ा सा गरम की हूँ और गरम करके इसको बारीक कर ली हूँ। ये सिंगदाना गरम करके इसको भी बारीक कर ली हूँ। ये जीरा है, लहसुन है, अरे जीरा है, अदरक है और मिर्ची है। ये तीनों पीस के ले ली हूँ। अब मैं साबूदाना वड़ा बनाने जा रही हूँ, देखती हूँ कैसा बनता है। ये मेरा आलू मल के हो गया है। अब इसमें मैं साबूदाना डाल दूँगी, अरे मूंगफली का दाना डाल दूँगी, भून के ली हूँ। इसमें साबूदाना भी डाल दूँगी, पीस के ले ली हूँ। और इसमें ये जो पीस के ली हूँ जीरा, अदरक और मिर्ची, ये भी डाल दूँगी। इसमें नमक डाल रही हूँ, नमक डाल के इसको मिला लूँगी। बहुत बढ़िया होगा दोस्तों, आप लोग भी बना के खाना, बहुत अच्छा लगता है। अगर मान लो साबूदाना भिगो नहीं पाए हो तो ऐसा गरम करके मिक्सर में पीस लेना और पीस के इसको मिला के बनाने से बहुत बढ़िया होता है। हम और हमारी बेटी दोनों हम लोग व्रत हैं, इसके लिए ये बना रहे हैं। 9 दिन का नवरात्र व्रत है हम लोगों का। आप लोगों का किसका किसका व्रत है बताना। इसको ऐसा पूरा अच्छे से मिला लेना है। दोस्तों अब ये हमारा मिला के हो गया है, ऐसे बना लेते हैं। अब मैं कढ़ाई रख दी हूँ, कढ़ाई में तेल डालने जा रही हूँ। कढ़ाई में तेल डाल दी हूँ, अभी तेल गरम हो जाएगा तो इसको बनाएंगे। तेल खूब बढ़िया से गरम हो जाना चाहिए, कम तेल गरम नहीं चाहिए। अगर तेल गरम कम रहेगा तो ये फूटता है और बन नहीं पाता है। इसके लिए तेल पूरा गरम चाहिए। इसको ऐसा बना लेंगे शेप में, जैसा आपको बनाना है, गोल में बनाना है, जैसा भी बनाना है वैसा शेप बना सकते हैं आप लोग और बना के इसको तल सकते हैं। दोस्तों हमारा तेल गरम हो गया है, हमारा तेल गरम हो गया है। देखती हूँ अभी बनाने लायक हुआ है, गरम की नहीं हुआ है। हो गया है, तेल गरम हो गया है। अभी मैं इसमें ओड़ा डालूंगी। मैं ऐसे शेप में बना ली हूँ ओड़ा, गोल में भी बनाई हूँ। आप लोगों को जैसा सही लगे वैसा बना लेना, लेकिन तेल गरम चाहिए, नहीं तो फैल जाएगा। बहुत अच्छा लगता है खाने में। बनाइए और खाइए, टेस्ट करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर यूट्यूब से देख रहे हैं, फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो करिए और कमेंट में बताया करिए। आप लोग बस देख के कमेंट नहीं करते हैं, कमेंट करके बताया करिए कि अच्छा है कि नहीं अच्छा लग रहा है आप लोगों को। खुद तो रिप्लाई दीजिए, आप लोग देख के बस लाइक करके देख के हट जाते हैं। आप कमेंट किया करिए और अगर हमारे चैनल को फॉलो करिए, सब्सक्राइब करिए। आप लोग कहाँ से देख रहे हैं ये भी बताइए कमेंट में, कहाँ से देख रहे हैं। ये देखिए मेरा ये बन रहा है, आप लोगों को दिखा रही हूँ, बहुत अच्छा बनता है वड़ा। मैं भीगा साबूदाने से नहीं बनाई हूँ, मैं कच्चा साबूदाना गरम करके और उसको पीस के बनाई हूँ। देखिए कितना सुंदर सुंदर हो रहा है मेरा वड़ा, एकदम फूला फूला लाल लाल। आप लोग भी इसको ट्राई करिए, जिसका जिसका व्रत है बना के इसको
खाइए, बहुत अच्छा लगता है। ये देखिए मेरा बन के तैयार हो गया। बन के तैयार हो गया मेरा वड़ा। अभी दूसरा भी मैं डाल दूंगी। जिस शेप में आप लोगों को चाहिए उस शेप में बना सकते हैं, जैसा भी चाहिए वैसा बना के खा सकते हैं। बहुत अच्छा लगता है। देखो दूसरा मैं डाल दी। देखिए दोस्तों, हमारा ये ओड़ा बन के तैयार है। ये देखिए कितना क्रिस्पी हुआ है मेरा ओड़ा। ये देखिए, ये देखिए एकदम, ये देखिए, ये देखिए कितना बढ़िया हुआ है। अब ये बन के तैयार हो गया है, मैं चल रही हूँ खाने। आप लोग भी इंजॉय करिए और बताइए कैसा हुआ है कमेंट में। राधे राधे।